इसमें कुछ और पाउडर वगैरह मिला है क्या दूध में? प्योर दूध है? कुछ नहीं, कुछ ज़्यादा ही गाढ़ा नहीं दिख रहा है। गाढ़ा हो गया? कुछ ज़्यादा गाढ़ा ना दिख रहा है आपको? माल है, बेहोश माल है भैंस का। अच्छा, ये भैंस के दूध का है? मावा है, गाय का नहीं है। गाय वाला हम देखे वो एकदम पतला सा दिखता है। पतला पहले रहता, लेकिन अभी अपन ज़्यादा पतला निकाल नहीं रहे माल। दूध की टेंशन में हमने दूध गाड़ी से और अपन अब तापन सुधरे तारी दे नहीं यार केरल को पूरी दिखा कर दी थी तो मिल जाए वो चिंता बोल ये तुम बता ले जरा 2 कैन करी दो और मैं नहीं तो करी दो अब बार को पिछले तो मन ध्यान देखो रफ्तार के तो एक कैन अंदर जो मैं ठीक है एनर्जी दो अगर अंदर एक और के अंदर 3 ले रहे जो बड़ी तो आप नंगा ले अरे एक अंदर के लिए 11 8 से टाटा ने आते जगह करें उस तार का निकटन सो जाए देख है ना आपनी गाड़ी में लगाओ अरे लगा लो फिर बात बात दो गाड़ी लगाऊंगा अरे टाटा को बोल दो अरे बात तो बड़ी बनी की तो बने अब बात तो वो तो काटा फोन कर रहे हैं यार मन तो देखो दूसरी मां को जेनी के मिला जो माझा वाइफ बना दे भी पूछियो वो कदे मन जेनी मिला दे वो यार सुबह अगर बात ये बनाओ काम करेगा तो ना मुझे यार ये तेरे जैसे मैं माता ने भी बताया मिस्त्री मामा तो अपन पार्टी में खाए धोरे जब को टाइम पर चाहिए हो ना अपन एडे के ना बना बड़े बेसी बुखारी के बोल अब भी बना सका था बनावा मिस्त्री मामा अपन खाए धोरे से नहीं था पार्टी से बंदा बात मंगा दी हां तो चीनी बहुत दे जहां अपन खाए तो बने फिर अपनी मेहनत कौन दे लो वो वो ये पानी आप क्या से चीनी दे जाना जा अपन खाए दो अरे से चीनी दे देना फायदा अपन बट है कि चीनी को मिला सका कर दे बड़ो कमा दे भाई आप देखला बड़ा से दिया बात काय पाए कोने जना फिर तू तो रहा भी ना आपने तो वो डाटा पर लियो थे तो छे कहेगा काय पतला बना वो आलू काटो पण वो तड़का दे ना माल वो जालो लबरो हो जाए पण तो ज्यादा पतलो रे को दियो बिल्कुल ही पतलो रे यार वो तो डालो आसे 10 बजे तक आराम से